हाय गाइस, आपका स्वागत है फूड रेसिपी विद गुंजा में। आज मैं बनाने जा रही हूँ काढ़ा। काढ़ा बना के आपको दिखाती हूँ। ये तुलसी का पत्ता है, अदरक है, लौंग और काली मिर्च, इसको गोल मिर्च बोलते हैं, और थोड़ी सी एक चुटकी नमक। मैं आपको काढ़ा बना के दिखाती हूँ। अब इसमें मैं 2 गिलास पानी डाल रही हूँ। पानी जब उबल जाएगा इसमें मैं डालूँगी अदरक, लौंग, तुलसी, काली मिर्च और थोड़ी सी नमक। गोल मिर्च मैं डाल रही हूँ, इसको बारीकी से कूट ली हूँ मैं, दरदरा है थोड़ा। अब इसको मैं डालती हूँ। अदरक, तुलसी, लौंग, थोड़ी सी नमक। अब इसको मैं चलाऊंगी अच्छे से। जब ये 1 कप हो जाएगा पानी, फिर मैं इसको निकाल के आपको दिखाती हूँ। गैस बंद कर देती हूँ। बिल्कुल काढ़ा तैयार है। काढ़ा बनके तैयार है। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।